दोस्तों देखिए ये चिड़िया इस जाल में फंस गया है। इसको हम लोग निकाल रहे हैं, निकालते निकालते आधा घंटा हो गया है। और एक चिड़िया को देख सकते हैं जैसा कि ये मर गया है। इसको हम लोग देखे नहीं गाइस, नहीं तो इसको भी निकाल देते। ओह ये निकल गया है। अब इसको हम लोग छोड़ने वाले हैं इसको। तो हाँ छोड़ दे। वो देखिए उड़ गया। तो आप लोगों से अनुरोध है कि इस प्रकार का जाल जहाँ भी देखे उस जाल को चीर फाड़ के फेंक दे, क्योंकि ये बेजुबान जानवर जो पक्षी सब हैं फंस के मर जाते हैं। इसके मौत का जिम्मेदार कौन है गाइस, बताइए आप लोग। इस सब साला चूतिया को कान में मार के उसका कान फ्यूज कर देना चाहिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।